अब अगर रास्ता आपने अलग चुना है तो उस पे तकलीफें, मुसीबतें, कठिनाइयाँ ये सब भी तो सहनी पड़ेगी ना। अगर भीड़ में चलते तो सब तुम्हारा साथ देते, लेकिन अब जब तुम उस रास्ते पर चल ही पड़े हो जिस पर चलकर तुम्हें तुम्हारी मंजिल मिलने वाली है, तो अब उससे पीछे मत हटना, डरना मत, घबराना मत। एक बार जब आप इस दुख तकलीफों वाले सफर से निकल जाएंगे, डेफिनेटली आपको आपकी मंजिल मिलेगी और यही आपकी सफलता, आपकी पहचान का कारण बनेगी। इसलिए अगर तुम्हें इस रास्ते पर चलते हुए अकेलापन महसूस हो रहा है तो याद रखना, कल भीड़ तुम्हारे पीछे खड़ी होगी।